यू स्टार्ट डाइंग स्लोली, इस कविता को लिखा है बैबलो नरूडा ने। इफ़ यू डो नॉट ट्रैवल, ट्रैवल यानी यात्रा करना, इफ़ यू डो नॉट रीड, इफ़ यू डो नॉट लिसन टू द साउंड ऑफ लाइफ, साउंड ऑफ लाइफ यानी जीवन का या जीवन की ध्वनि। जीवन की ध्वनि का मतलब होता है उत्साह, उमंग, आत्मविश्वास। इफ़ यू डो नॉट अप्रिशिएट योर सेल्फ, अप्रिशिएट का मतलब होता है प्रशंसा करना, तारीफ करना। यू स्टार्ट डाइंग स्लोली। इफ़ यू डो नॉट ट्रैवल, अगर आप कोई यात्रा नहीं करते। इफ़ यू डो नॉट रीड, या कोई किताब नहीं पढ़ते। इफ़ यू डो नॉट लिसन टू द साउंड ऑफ लाइफ, अगर आप जीवन की ध्वनि को नहीं सुनते। इफ़ यू डो नॉट अप्रिशिएट योर सेल्फ, आप अपनी प्रशंसा नहीं करते, अपनी इच्छाओं को नहीं उभारते, तो यू स्टार्ट डाइंग स्लोली, आप धीरे धीरे मरने लगते हो। When you kill your self esteem यानी स्वाभिमान, आत्मविश्वास। When you do not let other help you start dying slowly। When you kill your self esteem, जब हम अपने self esteem यानी स्वाभिमान को मार डालते हैं। When you do not let other help you, दूसरों को अपनी मदद नहीं करने देते हैं, तब हम धीरे धीरे मरने लगते हैं। यू स्टार्ट डाइंग स्लोली। इफ़ यू बिकम अ स्लेव ऑफ योर हैबिट्स, स्लेव यानी गुलाम, हैबिट यानी आदत। वॉकिंग एवरी डे ऑन द सेम पाथ, पाथ यानी मार्ग। इफ़ यू डो नॉट चेंज योर रूटीन, रूटीन यानी दैनिकचर्या। इफ़ यू डो नॉट वेयर डिफरेंट कलर्स, और यू डो नॉट स्पीक यानी बोलना, टू दोज हु डोंट नो, जिन्हें हम नहीं जानते। यू स्टार्ट डाइंग स्लोली। If you become a slave of your habit, अगर आप अपने आदतों के गुलाम बन जाते हो। Walking every day on the same path, रोज़ रोज़ उन्हीं रास्तों पर चलते हैं, अपने मार्ग बदलते नहीं हो। If you do not change your routine, अपने दैनिकचर्या को नहीं बदलते। If you do not wear different colors, अलग अलग रंग नहीं पहनते। और you do not speak to those who you don't know, आप अनजाने लोगों से बात नहीं करते। यू स्टार्ट डाइंग स्लोली, तब आप धीरे धीरे मरने लगते हो। इफ़ यू अवॉइड टू फील पैशन, पैशन यानी जुनून, जज्बा, एंड दैट ट्रिबुलेंट इमोशन, ट्रिबुलेंट यानी अस्थिर, इमोशन यानी भावनाएं, दोस विच मेक अवर आइस ग्लिस्टन, ग्लिस्टन यानी चमक, एंड योर हार्ट बीट फास्ट, हार्ट बीट फास्ट यानी दिल की धड़कन तेज होना। यू स्टार्ट डाइंग स्लोली। इफ़ यू अवॉइड टू फील पैशन, यहाँ कह भी कहते हैं कि अगर हम लोग अपने पैशन, अपने जुनून, अपने जज्बे को, एंड दैट ट्रिबुलेंट इमोशन, और उनसे जुड़ी भावनाओं को महसूस नहीं करते, वे भावनाएं जिनसे, एंड दोस विच मेक योर आइस ग्लिस्टन, वे भावनाएं जिनसे हमारी आंखें नम हो जाती है, एंड योर हार्ट बीट फास्ट, और उनके याद करते ही हमारे दिल की धड़कनें तेज हो जाती है। यू स्टार्ट डाइंग स्लोली। ऐसी ही कुछ भावनाएं होती है और हम उसे महसूस नहीं करते, तो हम धीरे धीरे मरने लगते हैं। इफ़ यू डू नॉट चेंज योर लाइफ, व्हेन यू आर नॉट सेटिस्फाइड विद योर जॉब, नॉट सेटिस्फाइड यानी असंतुष्ट, और विथ योर लव्स, अगर तुम अपने ज़िंदगी को बदल नहीं पाए और हम अपने काम से संतुष्ट ना हो, उसके परिणाम से संतुष्ट ना हो, जिससे जिसके हम करीब है, जिससे हम प्यार करते, उसे संतुष्ट ना हो, यदि हम अपने जीवन को बदल ना पाए। इफ़ यू डू नॉट रिस्क व्हाट इज सेफ फॉर द अनसर्टेन, अनसर्टेन यानी अनिश्चित, यदि हम अनिश्चित को निश्चित के लिए न छोड़ पाए। इफ़ यू डू नॉट गो आफ्टर अ ड्रीम, जो आप सपना देखते हो, यदि उसके पीछे नहीं जाते। इफ़ यू डू नॉट अलाउ योर सेल्फ एट लीस्ट वंस इन योर लाइफ टाइम टू रन अवे फ्रॉम सेंसिबल एडवाइस, सेंसिबल यानी समझदार, एडवाइस यानी सलाह, यदि आप खुद को इजाज़त नहीं देते कि अपने जीवन में कम एक बार किसी समझदार की सलाह से दूर भाग जाने की,
तब आप धीरे धीरे मरने लगते हो।